अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आतिफ। हम बताएंगे चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। मैं सर जिस लोकेशन पे मौजूद हूँ ये शाह फैसल इंटरचेंज कराती है। आज मैं आपको शाह फैसल इंटरचेंज से कोरंगी EBM कॉजवे तक लेके जाऊँगा और इसके दरमियान होने वाली जो भी डेवलपमेंट हो चुकी है और जो प्रोग्रेस इस वक्त चल रही है वो इंशाल्लाह आपको इस मोटो ब्लॉग में शो आउट करूँगा। इसके दरमियान में एक टूल प्लाजा भी बनाया जा रहा है और मैं कोशिश करूंगा उस टूल प्लाजा के लिए भी आपको मुकम्मल अपडेट करूं, मुकम्मल व्यू शूट करके मैं इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। आप तमाम लोगों की सपोर्ट का बेहद शुक्रिया। किसी भी किस्म की एडवाइस, सजेशन और कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मेरी कोशिश होगी कि आप जो भी बात करें मैं इंशाल्लाह उसको फुलफिल करूँ। आप तमाम लोगों की सपोर्ट का बेहद शुक्रिया।
कोरंगी EBM कॉजवे से जो रास्ता शाह फैसल की तरफ जा रहा है, यहाँ पर भी ये बीच में डिवाइडिंग वॉल बनाने का काम स्टार्ट कर दिया गया है। इस मोटो ब्लॉग में आपको जहाँ से दीवार बनना स्टार्ट हुई है वो आपने देख लिया होगा। और ये इस वक्त मशीन कोरंगी EBM कॉजवे के बिल्कुल पास मौजूद है। ये मशीन डिवाइडिंग वॉल बनाती हुई आगे की तरफ को जाएगी और ये इस वक्त मेन कोरंगी EBM कॉजवे का इंटरचेंज है। मैं यहाँ पर रुका था इस डिवाइडिंग वॉल के मुतालिक आप लोगों को बताने के लिए कि डिवाइडिंग वॉल बनाने का काम स्टार्ट हो गया। मैं अपना मोटो ब्लॉग यहाँ से मज़ीद कंटिन्यू करता हूँ। मैं इस वक्त कोरंगी EBM कॉजवे तक आ चुका हूँ और यहाँ पे मैं अपना मोटो व्लॉग क्लोज़ करूँगा। ये आपको सराउंडिंग के व्यूज़ भी मैं आपको दिखा दूँ। ये सामने रास्ता जो गाड़ियाँ आपको जाती हुई दिख रही हैं, ये वापस रास्ता कोरंगी की तरफ को जा रहा है। ये सामने जो गाड़ियाँ आपको जाती हुई दिख रही हैं। और इसी तरह अगर मैं दूसरी तरफ के व्यूज़ आपको दिखाऊँ तो ये सामने से जो गाड़ियाँ आपको आती हुई दिख रही हैं, ये बलोच कॉलोनी की साइड से आ रही हैं। ये बलोच कॉलोनी साइड से गाड़ियाँ आते हुए ये सामने कोरंगी EBM कॉजवे और इसके बाद आगे कायदाबाद इंटरचेंज और ये सामने रास्ता वापस कोरंगी की तरफ जाते हुए।